राम राम भी सारे भैया ने आपका फिर से स्वागत है भाई हमारी आज की एक नई वीडियो में। तो यो खड़ा भाई अपना सोनालिका DI 55 भाई। ये टायर है भाई, इसमें रेडियल टायर है। ये पछले इन गला टोचन करके देखा था। ये इन नॉर्मल वाले टोचन खतर गलवा के लाओगे भाई। गुआने तय गुआना चला हाँ कर लिए हाँ गुआने के चल पड़े हाँ भाई। यो अपना गुआना वाला रोड है भाई। गुआने तय मैं बिहाड़ी वाला कई लोगों ने बेरा भी होगा। लखनऊ माजरा अपना मेन रोड है। तो भाई गुआने के चल पड़े हाँ भाई। अपना जोन डियर है उसमें गलवाने के नए रेडियल टायर और उसके जो नॉर्मल है भाई टोचन खतर गलवाने अपने सोनालिका में। और भाई पूरी वीडियो में बने रही हो। मैं टोचन खतर तैयार भी करांगे टायरा ने ट्रैक्टर ने भी तैयार कराएंगे भाई टोचन खतर टोचन में जाओगे उसकी वीडियो भी आओगी भाई। बस बने रही हो। वीडियो ने लाइक ज़रूर कर दियो, चैनल ने सब्सक्राइब कर दियो। तो भाई ये मिलना हाँ को आने पहुँचने के बाद ये आ गया बना भाई। सुमित आ रहा है यो भी सुमित से भाई। ये संजय आ गया है एक तो पैरा आ गए कैमरा देखते गलवावे दिखावे सामना थोड़ी आड़ में खुद से गलावा अपने इंजीनियर बताना लाग रहे हैं दोनों कौन से टायर गलने चाहिए। 17 के लेने हैं 16 के 25 के रेडियल है 17 480 नंबर है 480 नंबर। कितने गाड़ में आ जाएंगे? आधा घंटा में कहाँ आ जाएंगे। देख लो वो भी टिक्की का 17 का ये 16 उसके बराबर का टायर है इसका। ये बहुत टायर दे रहे हैं मेरे भाई दो रहा जो 15 का शर्मा टायर को आना यो 400 नंबर है। आ जाए बताऊं तो हमें तो पूछते लिए 400 नंबर है भाई। यो 420 है भाई 420 यो ले रहा है यो ले रहा यो 443 नंबर वाला ले रहा ले भाई के तक काट दिया एक उसका कट डलना है मिस्त्री। क्या आवेंगे थोड़ा उठ के चल करता है ये भी तो बोल रहे हाँ चल एक तो के गया भाई एक रह रहा है यो भी एक रह रहा है। हाँ दिखाऊँ खोलना लग रहा है। ले भाई टायर आ गए हैं अपने रेडियल देख लो गाड़ी में उतारेंगे फिर इसमें कर लेंगे। खोलने लग गया मैं जोड़िए लेट हो गया भाई। मेरी भाई है गाड़ी ये में देख बाहर देख खाना भी ले लिया भाई ने। स्वादिष्ट था भाई खाना बढ़िया था भाई बढ़िया था खाना जी बढ़िया था बढ़िया ठीक है। खाना ले लिया था भाई वीडियो नहीं बनाया हमने वाह लेट हो जाए वगैरह जाए इतना। अरे कुर्सी जिंजी पाओगा लिया लिया
मैं बड़ा नवर है भाई मैं बड़े का गल है देख रहे टायर में लुक चेक करियो उस्ताद जो गले पास लुक बताइए भाई कैसी आ रही है ये बार कंप्लीट हो जाए तो फिर दिखाएंगे आपको वीडियो ले भाई गले गए हैं भाई लुक चेक करो पूरा चौड़ा टायर हो गया है आगे झुक गया भाई थोड़ा हाँ क्या मैंने सोनालिका खड़ी है भाई आगे तो झुक गया भाई अगले बड्डे लगाने पड़ेंगे बताइए भाई किसी लोग लग गए तो अपने दोनों ट्रैक्टर का टोकन बांध दिया भाई और ये जो टीयर के टायर कर रहे थे वो सोनालिका में ये टायर बना दिया हाँ भाई टोकन 74 तो भाई टायर के साथ लग गए हाँ भाई 20 भाई ने ज्ञान होगा उन्हें देखा होगा ट्रैक्टर में पीछे टायर काम आया है ये देखो भाई वो धुआं चेक करो भाई धुआं कैसे लिपट रहा है भाई टायरों से बड़े वाला दिखा देंगे भाई बड़े वाला टायर खींच देंगे तो बाद 4 टोकन खातर देख लो भाई देख लो भाई धुआं कैसे लिपट रहा है भाई अपने सोनालिका के टायरों में से लो भाई अपने दोनों ट्रैक्टर बांध दिए भाई टोकन गिल्ला है सोनालिका का टायर है धुआं के साथ दिया भाई देखो भाई कैसे के साथ लग रहे भाई टायर ने तो भाई तैयार करेंगे टायर ने बिल्कुल भाई अपना ये उर्ला ट्रैक्टर है भाई न्यू होलैंड का 3630 भाई और अपना परला भाई अपना सोनालिका DI 55 दूसरा टोकन खातर तैयार करने लग रहे हाँ देखो भाई नीचे देखो भाई कैसे के साथ दिया भाई टायर धुआं काला से देखो टायर की रबड़े देखो कितनी जल गई है धुआं कंटिन्यूसली लकड़न लग रहा भाई ट्रैक्टर में तो देखो भाई टायर तो भाई वो अपने दोनों ट्रैक्टर का टोचन कर दिया है कि भाई वाला ट्रैक्टर सारा लग रहा है भाई अपने सोनालिका ने देखो भाई इंजॉय करो देखो भाई टायर जमा के शादी है बढ़िया तैयार कर दिए हैं और बढ़िया कर देंगे जमा परफेक्ट कर देंगे भाई टायर ने ये अपना प्रवेश है भाई सोनालिका सरन लग गया भाई सोनालिका सरन लग गया भाई अपने न्यू होलैंड 3630 स्पेशल एडिशन 12+3 यूजी है भाई ये ट्रैक्टर है देख लो भाई तो भाई अपना सोनालिका भाई अपना सोनालिका वाले का ट्रैक्टर है भाई खूब मंगा ले रहा है भाई ये ट्रैक्टर भी अपन निकाल लियो भाई देख सको हो या पेटी भी तार दी थी भाई हल्की टूट गई थी या दुखी करो फिर अपन ने अब कंपटीशन में भी चलेंगे थोड़ा भाई दुखी करो बढ़िया कंफर्टेबल नहीं रहो भाई ट्रैक्टर चलाने में तो भाई वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दियो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।